इसीलिए बहुत परेशान। तमाम कह रहे हैं इन्फेक्शन है, तो ये है वो है। मुझे कल के बाद बताइए, आज के बाद बताइए। देखिए बिल्कुल बिल्कुल, बस आज और कल 2 दिन तला भुना नहीं खाना है। अगर खिचड़ी मिल जाता है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो दाल चावल।